अब थोड़ा थोड़ा पानी जो है वो ऐड करें। ज़्यादा इसको पतला नहीं करना आपने। अब हम मिलते हैं 5 मिनट बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समोसे के लिए जो डो है हमारी तैयार हो गई है और ये देखें माशाल्लाह बहुत ही सॉफ्ट डो बनी है। अब हम इसको 15 से 20 मिनट तक ऐसे ही रखेंगे और इसी दौरान हम तैयार करेंगे आलू का मैदा जो हमने इसमें भरना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समोसे बनाने के लिए हमने पेड़े तैयार कर लिए हैं। ये हमारे पेड़े हैं समोसे बनाने के लिए माशाल्लाह। और ये हमने आलूओं को पीस लिया है, आलू बॉईल करके पीस लिए हैं। अब हम इसके अंदर ये मसाले ऐड करेंगे। इसमें है सुरख मिर्च, नमक, ज़ीरा और साबुत सूखा धनिया। ये आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसको मिक्स करेंगे और इसको हम बेल के और समोसों में फिलिंग करने का तरीका आपको बताते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने समोसों के लिए पट्टियाँ तैयार कर ली हैं। ये हमारी तकरीबन 10-15 पट्टी हैं और इसको अब हम इकट्ठा काट लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये अब हम एक एक पट्टी उठा के तो समोसा तैयार करेंगे। अब हम इसमें फिलिंग का सामान डालते हैं। ये हमारे पास आलूओं का मैदा है और इसको आप हस्बे ज़रूरत इसमें भरें और ऐसे आपको समोसा शेप में आप इसको बंद कर दें। थोड़ा सा आप पानी लगा लें और इस शेप में आप समोसे जो हैं ऐसे तैयार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने समोसे जो हैं वो तैयार कर लिए हैं। अब हम इसको कढ़ाई के अंदर फ्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने समोसे को इस तरीके से डालना है और इसको आपने हिलाना बिल्कुल नहीं है, इसको मीडियम आंच पे पकने दें। फोक की मदद से आप इसमें हल्का सा राख दे लें ताकि जो हमारे पीठी आलूओं के अंदर जो हमने डाली हुई है वो भी अच्छे से ऑयल में बन जाए। माशाल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत ही अच्छा प्यारा समोसा बना है। अब हम इसे खा के देखेंगे कैसा इसका टेस्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समोसे जो हैं ऑयल में चले जा रहे हैं और ये माशाल्लाह बहुत ही अच्छी मज़े की खुशबू आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समोसे हमारे माशाल्लाह बहुत ही अच्छे मज़े के तैयार हैं। आप इसको केचप के साथ खाएं या चटनी के साथ खाएं, दोनों तरह से आपको बहुत ही मज़े के लगेंगे। जाएं जल्दी से बनाएं, खुद भी खाएं, अपने घर वालों को भी खिलाएं। अल्लाह हाफ़िज़।